So hi everyone, and once again a very good evening to all of you. Welcome back once again to the channel. So in the previous video we have decoded the syllabus of phase 1 of RBI grade B. So now is the time for decoding the syllabus of phase 2 of RBI grade B examination. So the people who are targeting the 2024 examination, you guys please remember this video is very very important for you. And those people who haven't watched the decoding of phase 1 syllabus, please go to the description of this video. You will find the link of that video. Now you must be wondering that, okay, in phase 1 they haven't mentioned the syllabus, so there was a need of decoding the syllabus, that what all topics we have to cover in quant, reasoning and English. But what is the need of decoding the syllabus of phase 2? Because they have already mentioned the syllabus, then why you are decoding the syllabus of phase 2? Let me give you the answer to this question. See, if you look at the syllabus of look at the syllabus given by RBI in its notification. So what they have done is they have just put, you know, the broader terms. They have put the broader terms. Like for example, they have put the term poverty. Now what all you have to study in poverty, that is not mentioned there. For example, they have mentioned financial market. So financial market itself is a, you know, financial market ke upar puri puri kitabe likhi hui hain. To kya aapko pura kitab padh ke jani hai? No. Similarly, financial risk management. So what all you have to study under this topic, they haven't mentioned the subtopics. Same goes for the management as well. Introduction to management, what you have to study in that. Motivation, what all you have to study in that. Leadership, what all you have to study in that. So basically, I am going to tell you the topics, the subtopics that you have to study in the topics given by RBI in its syllabus. And isse zyada badhiya decoding tumhe kahin nahi milegi, mark my words, right? So again, I'll take you 10 to 12 minutes and then aap apne ghar aur main apne ghar. So let's start with the finance. Once again, let's start with the finance. I think kuch problem ho gayi hai isme. Yeah, okay, finance pe chalte hain. ठीक है, अब फाइनेंस का सिलेबस अगर हम देखें, सो व्हाट दे हैव डन इन देयर सिलेबस, आरबीआई ने क्या बोला है कि भाई आपको पढ़ना है फंक्शंस ऑफ आरबीआई इन बैंकिंग सिस्टम इन इंडिया. नाउ इन बैंकिंग सिस्टम ऑफ इन इंडिया अ लॉट ऑफ टॉपिक्स कैन बी कवर्ड. सो दीज आर द टॉपिक्स दैट यू हैव टू कवर इन दिस पार्ट ऑफ सिलेबस विच इज मेंशन इन आरबीआई नोटिफिकेशन. फॉर एग्जाम्पल, फंक्शंस ऑफ आरबीआई इन बैंकिंग सिस्टम इन इंडिया, व्हाट ऑल यू हैव टू स्टडी. Origin of RBI, organization structure, branches and offices of RBI, both for financial supervision, approaches or models used for supervision by RBI, subsidiaries of RBI, DICGC, right, REBIT, IFTAS, RBI Innovation Hub, functions of RBI, payment system, payment settlement system, NDS, ye sari cheeze. Then banking system ka part pura aapka, ye jitne bhi सेबी, नबार्ड, सिडबी, ये सब इसी के अंदर आते हैं. तो ये भी आपको पढ़ना है, सेबी के बारे में पढ़ना है पूरा. ओरिजिन, स्ट्रक्चर, फंक्शन, रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज एंड अदर प्रोविजन. हियर बाय अदर प्रोविजन आई मीन द करंट अफेयर्स रिलेटेड टू दैट पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन, राइट. नबार्ड सेम, ओरिजिन, स्ट्रक्चर, फंक्शन, रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज, सब्सिडरीज एंड अदर प्रोविजन. सिडबी सेम. देन ऑफकोर्स यू हैव टू कवर एनएचबी, एक्सिम बैंक एंड नैपफेड, द न्यूली कंस्टिट्यूटेड ऑर्गेनाइजेशन. ठीक है जी. इसके अलावा इवोल्यूशन ऑफ बैंकिंग सिस्टम इन इंडिया, कैसे आया, कब कौन सा पहला बैंक था, आज क्या स्टेटस है, राइट, एवरीथिंग. स्ट्रक्चर ऑफ बैंकिंग सिस्टम इन इंडिया, शेड्यूल कमर्शियल बैंक, रीजनल रूरल बैंक्स, पेमेंट बैंक्स, स्मॉल फाइनेंस बैंक्स एक्सेट्रा. बैलेंस शीट, फ्यूजिटिव इकोनॉमिक ऑफेंडर्स एक्ट, फाइनेंशियल इंटेलिजेंस यूनिट एंड लास्ट बट नॉट द लीस्ट सीआरआईएलसी, बैंक्स लेंडिंग रेट, एमसीएलआर बेस्ड रेट. So these are the topics that you have to cover. अब उन्होंने तो लिख दिया बैंकिंग सिस्टम इन इंडिया. अब बैंकिंग सिस्टम इन इंडिया में क्या पढ़े भाई, ये तो बताओ. तो ये मैं आपको बता रहा हूं थ्रू दिस वीडियो एंड आई होप कि अब आपको समझ में आने लगा है द इंपॉर्टेंस ऑफ दिस वीडियो, राइट. अच्छा, अगला टॉपिक है फाइनेंशियल मार्केट. अब उन्होंने लिख दिया भाई फाइनेंशियल मार्केट पढ़ के आ जाना, बट क्या पढ़ के आए, व्हाट ऑल वी हैव टू स्टडी इन फाइनेंशियल मार्केट, ये तो बताओ. कोई नहीं, मैं बता रहा हूं तुम्हें. स्ट्रक्चर एंड फंक्शंस ऑफ फाइनेंशियल सिस्टम, इंडियन फाइनेंशियल सिस्टम इवोल्यूशन एंड रिफॉर्म्स, बैंकिंग सेक्टर रिफॉर्म्स, डेट मार्केट रिफॉर्म्स, फॉरेन एक्सचेंज मार्केट रिफॉर्म्स, रिफॉर्म्स इन अदर सेगमेंट्स एंड एफएसएल आरसी, इंट्रोडक्शन एंड स्ट्रक्चर मनी मार्केट, राइट, कैपिटल मार्केट, प्राइमरी सेकेंडरी, स्टॉक एक्सचेंजेस, स्टॉक इंडाइसेस, डिपोजिटरी रिसीट्स, म्यूचुअल फंड्स, पार्टिसिपेटरी नोट्स. ठीक है, ये सारी चीजें आपको पढ़नी है
फाइनेंशियल मार्केट में, राइट, कहां से पढ़नी है इसके लिए अलग वीडियो होगी सोर्सेस की, ठीक है, सो डोंट वरी। आगे चलो, अभी फाइनेंशियल मार्केट चली रहा है, डेट मार्केट, इंट्रोडक्शन, गवर्नमेंट सिक्योरिटीज, कॉर्पोरेट बॉन्ड, मसाला बॉन्ड्स, एक्सटर्नल कमर्शियल बोरोइंग्स, FCCB, फॉरेन करेंसी एक्सचेंजेबल बॉन्ड्स, देन यू हैव टू स्टडी बॉन्ड इंडेंचर, बॉन्ड यील्ड, टाइप्स ऑफ रिस्क इन बॉन्ड्स, डेरिवेटिव्स मार्केट, हिस्ट्री, टाइप्स, मार्जिन इन डेरिवेटिव्स ट्रेडिंग, कमोडिटी मार्केट, फॉरेन एक्सचेंज मार्केट, क्रेडिट रेटिंग एजेंसीज, क्रेडिट ब्यूरो। स्क्रीनशॉट लेते जाना भाई, स्क्रीनशॉट लेते जाना जो भी यहां पे टॉपिक्स आ रहे हैं उनके, बाद में मत बोलना कि बताया नहीं था, राइट, बता रहा हूं सब कुछ एक एक चीज। अगला टॉपिक है फाइनेंशियल रिस्क मैनेजमेंट। अच्छा, एक गलती और हम करते हैं विद सिलेबस, व्हाट ऑल जनरली वी डू इज दैट इनिशियली वी सी द सिलेबस, वी गो थ्रू इट एंड देन वी लीव इट, ठीक है, तो ऐसा नहीं करना है हमें। सिलेबस इज वन ऑफ द इंपॉर्टेंट थिंग इफ यू वॉन्ट टू क्लियर एनी पर्टिकुलर एग्जामिनेशन, इफ यू आर नॉट फॉलोइंग द सिलेबस छोड़ दो, नहीं हो पाएगा, राइट, सो सिलेबस इज वन ऑफ द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग दैट कैन हेल्प यू इन क्लियरिंग द एग्जाम। ऑलराइट, फाइनेंशियल रिस्क मैनेजमेंट, स्टेप्स इन रिस्क मैनेजमेंट स्ट्रक्चर, सिस्टमैटिक वर्सेस अनसिस्टमैटिक रिस्क, टाइप ऑफ रिस्क, क्रेडिट रिस्क, मार्केट रिस्क, फाइनेंशियल रिस्क, ये सारे रिस्क मैनेजमेंट टूल्स क्या होते हैं, एंड व्हाट इज द रोल ऑफ आरबीआई इन मैनेजिंग द रिस्क, रिस्क मैनेजमेंट टूल्स, ठीक है, रिपीट हो गया, बेसल नॉर्म्स, सरफाइसी एक्ट एंड सरसा, राइट, ऑल ऑफ दीज थिंग्स यू हैव टू कवर इन रिस्क मैनेजमेंट। आगे चलो, फाइनेंशियल इंक्लूजन में क्या पढ़ना है भाई, फाइनेंशियल इंक्लूजन में ऑब्जेक्टिव क्या है, कैसे इवॉल्व हुआ हमारे देश में, व्हाट इज द इवोल्यूशन, व्हाट इज द ऑब्जेक्टिव टू इन एस्पेक्ट्स ऑफ फाइनेंशियल इंक्लूजन, आरबीआई इनिशिएटिव्स फॉर फाइनेंशियल इंक्लूजन एंड ऑफ कोर्स गवर्नमेंट्स एज वेल एंड नेशनल स्ट्रेटजी फॉर फाइनेंशियल इंक्लूजन, ठीक है, यहां पे आरबीआई एंड गवर्नमेंट्स, व्हाट गवर्नमेंट इज डूइंग, व्हाट आरबीआई इज डूइंग फॉर फाइनेंशियल इंक्लूजन, ठीक है, देन नेक्स्ट टॉपिक इज अल्टरनेट सोर्सेज ऑफ फाइनेंस, प्राइवेट एंड सोशल कॉस्ट बेनिफिट, पीपीपी, गूगल करोगे इससे बहुत सारी चीजें आपको मिल जाएंगी, सो इसमें आपको बहुत ज्यादा डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है। अल्टरनेटिव सोर्स ऑफ फाइनेंस, पब्लिक एंड प्राइवेट एंड सोशल कॉस्ट बेनिफिट्स एंड पीपीपी, पीपीपी के कुछ मॉडल्स होते हैं, वो आपको बेसिक पढ़ के जाने हैं, राइट, देन कॉर्पोरेट गवर्नेंस इन बैंकिंग सेक्टर, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, बहुत सारे क्वेश्चन 2023 में पूछे थे इस बार, a lot of questions were asked from corporate governance in 2023 exam, so intro, needs, pillars, benefits, mechanism, right, basic elements kya hai uske, what are the elements, theories, models, factors affecting corporate governance, global codes of corporate governance initiatives in the country, LODR provisions, whistleblowing, corporate scams in India, corporate governance in banks, role of e-governance, code of best practice of corporate governance, theek hai, these are the topics of corporate governance that you have to study. आगे चलो इन्फ्लेशन पे, अब इन्फ्लेशन लिख दिया, इन्फ्लेशन में क्या पढ़ गया है भाई, तो इन्फ्लेशन में कॉजेस, टाइप्स, इन्फ्लेशन इंडाइसेस, मेजरमेंट ऑफ इन्फ्लेशन, मिजरी इंडेक्स, रोल ऑफ आरबीआई इन कंट्रोलिंग द इन्फ्लेशन, दिस इज समथिंग विच इज वेरी इंपॉर्टेंट, ये हर साल आपके एग्जाम में आता ही आता है, ठीक है, नाउ आगे बढ़ते हैं, रोल ऑफ आईटी इन बैंकिंग एंड फाइनेंस, हिस्ट्री क्या है, बेनिफिट्स, इंपैक्ट्स, फिनटेक इनोवेशन, बेसिकली आपको बेसिक टॉपिक्स इसमें पढ़ने हैं, एंड द मेजर फोकस शुड बी ऑन दी आरबीआई 247 पीडीएफ एंड द क्लासेस विच आर बीइंग टेकन बाय अनुज सर, राइट, नाउ ये 2023 में ऐड किया उन्होंने, अगेन कुछ ज्यादा डिटेल बताया नहीं, सो आई एम हेयर टू टेल यू द डिटेल्स व्हाट ऑल यू हैव टू स्टडी इन दिस टॉपिक। इंट्रो पढ़ना है आपको, बेसिक अकाउंटिंग टर्म्स पढ़नी है, अकाउंटिंग प्रिंसिपल्स, अकाउंटिंग इक्वेशंस, रूल्स ऑफ डेबिट एंड क्रेडिट, बिकॉज यू Some of you might be from the science background. You must, आप में से कुछ लोग ऐसे होंगे जिनको यह भी नहीं पता होगा कि क्रेडिट और डेबिट क्या होता है, राइट, मतलब ऑफकोर्स लिटरल मीनिंग तो पता होगा, बट इन टर्म्स ऑफ अकाउंटिंग की वट गोज इन द क्रेडिट साइड, ऑन द क्रेडिट साइड, वट गोज ऑन द डेबिट साइड, राइट, जर्नल पढ़ना है, लेजर पढ़ना है, सब्सिडरी बुक्स पढ़नी है, कैश बुक पढ़ना है, ट्रायल बैलेंस पढ़ना है, अकाउंटिंग एज फाइनेंशियल इन्फॉर्मेशन सिस्टम यू हैव टू स्टडी, बैलेंस शीट्स, नोट्स टू अकाउंट्स टू बैलेंस शीट, नोट्स टू अकाउंट्स टू प्रॉफिट एंड लॉस, स्टेटमेंट ऑफ कैश फ्लोज, स्टेटमेंट ऑफ चेंज इन इक्विटी, इन्वेस्टिंग कैश फ्लोज, फाइनेंसिंग कैश फ्लोज, ट्रीटमेंट ऑफ इंटरेस्ट एंड डिविडेंड्स, डायरेक्ट एंड इनडायरेक्ट मेथड, फैक्टरिंग अरेंजमेंट, एग्जाम्पल्स ऑफ डिफरेंट एक्टिविटीज, राइट, सो
These are the topics. Iske alawa, of course, the ratios, which are very important every year. They ask a question from ratio only. Ratio se question aata hi aata hai. This year also in 2023, they ask question from ratio only. And these are the ratios that you have to study. Liquidity, solvency, activity, turnover or efficiency ratio and profitability ratios. ठीक है, इसके अंदर कुछ और सब रेशियोज भी हैं जो कि मैंने यहां नहीं लिखे हैं, विच आई हैवंट रिटन हियर. सो व्हाटएवर स्टैंडर्ड बुक यू आर फॉलोइंग आपको वहां पे मिल जाएगा. ठीक है, सो दैट वाज द डिकोडिंग सिलेबस ऑफ फाइनेंस. आई होप यू हैव अंडरस्टूड दैट व्हाट ऑल आई एम डूइंग हियर. मैनेजमेंट पे आते हैं. मैनेजमेंट में भी बिल्कुल सेम. ठीक है, नाउ दे हैव मेंशन इवन इंट्रोडक्शन में तो आपको बेसिक पढ़ना, ऑब्जेक्टिव, प्रोसेस, यू नो, इंपॉर्टेंस ऑफ मैनेजमेंट. Now, evolution of management thought. So, what all you have to study? Classical approach of management, administrative theory, scientific management, bureaucratic approach, neoclassical approach, right? There are certain topics, Hawthorne experiments, behavioral science, social system approach, modern organization theory, contingency approach. These are the topics that you have to cover in this part of syllabus. All right. Then, management functions and managerial roles. में आपको क्या पढ़ना है भाई? आपको पढ़ना है टाइप्स ऑफ मैनेजर्स, क्वालिटी ऑफ मैनेजर, मैनेजीरियल स्किल्स. देखो इसमें कितनी सारी चीजें पढ़नी है. मैनेजीरियल स्किल्स एंड मैनेजीरियल रोल्स, प्लानिंग, ऑर्गेनाइजिंग, स्टाफिंग, कंट्रोलिंग, वो आपको पता ही है. ऑर्गेनाइजेशन, व्हाट आर द नेचर्स, कैरेक्टरिस्टिक्स एंड टाइप्स. ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर, लाइन ऑर्गेनाइजेशन, लाइन एंड स्टाफ ऑर्गेनाइजेशन. डिविजनल स्ट्रक्चर, प्रोजेक्ट स्ट्रक्चर, मैट्रिक्स स्ट्रक्चर. हॉरिजॉन्टल ऑर्गेनाइजेशन क्या होता है. नेटवर्क और वर्चुअल स्ट्रक्चर क्या होता है. बाउंड्रीलेस ऑर्गेनाइजेशन, लर्निंग ऑर्गेनाइजेशन, स्पैन ऑफ मैनेजमेंट एंड ग्रे कुनास थ्योरी. राइट, दीज आर द टॉपिक्स दैट यू हैव टू कवर इन दिस पार्ट ऑफ सिलेबस. ठीक है, आई होप यू गाइज आर अंडरस्टैंडिंग दैट व्हाट आई वॉन्ट टू कन्वे हियर. सिर्फ आपको यह पता होने से कुछ नहीं होगा, आपको यह भी पता होना चाहिए. ठीक है, इट इज नॉट इनफ दैट यू नो ओनली दिस पार्ट ऑफ सिलेबस. यू शुड नो That what all you have to study in this particular part of syllabus. ठीक है, तो इसी तरीके से management का भी है and ESI का भी है. You can see here in meaning and concept of organizational behavior you have to cover all these topics. In personality you have to cover all these topics. In perception you have to cover all these topics. Okay, let me do one thing. I'll put the link of this PDF in the description. ठीक है, if you guys want to download it you can go to the description. The link of this PDF I will provide. Motivation में yes इन्होंने detail में दिया है, तो motivation को आपको decode करने की जरूरत नहीं है. That has already been decoded by RBI. Same goes with leadership. They have decoded it, but along with certain topics that you have to study. I have mentioned here, right? Communication में again they have mentioned everything in their syllabus only. Emotional intelligence में कुछ इंपॉर्टेंस, कुछ मिथ्स, कुछ थ्योरी, मॉडल्स, मैनेजिंग इमोशंस, ये सारी चीजें आपको पढ़नी है. नाउ कॉन्फ्लिक्ट लिख दिया उन्होंने बस, बट कॉन्फ्लिक्ट से कुछ नहीं होगा, बताना पड़ेगा कि क्या क्या पढ़ना है उसमें. व्यूज, पॉजिटिव एस्पेक्ट्स, डिसफंक्शन, सोर्सेस, स्टेजेस एक्सेट्रा एंड नेगोशिएशन भी आपको इसमें पढ़ के जाना है. ऑर्गेनाइजेशनल चेंज, दीज आर द टॉपिक्स दैट यू हैव टू कवर. एचआरडी, ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट, दीज आर द टॉपिक्स, राइट. And similarly, for every part of the syllabus, I have mentioned the subtopics that you have to cover for the RBI Grade B 2024 examination. So, the important part is this PDF that I will provide you in the description. Same goes with ESI. Now, they have mentioned that you have to cover national income and per capita income. But what all? So, basics of economics padhoge, tabhi to national income accounting pe jaoge, right? You have to study the basics of economics. You should know what is microeconomics. In fact, you should know what is economics. You should know what is micro and macroeconomics. Only then you can understand that what is national income and what is per capita income and what are the other measures through which, what are the other indicators through which we can measure the growth of the economy, right? So, meaning and concept of national income, history of national income, circular flow of income, important terms, important variants of national income, how we are estimating the national income, new methods of national income, green GDP, social accounting, role of measuring the national income, why we are measuring it, and what are the factors that affect the national income. Okay, so this is how you have to break all the topic and you have to study, right? Similarly,
इन मेजरमेंट ऑफ ग्रोथ यू हैव टू स्टडी इकोनॉमिक ग्रोथ, इकोनॉमिक डेवलपमेंट, सस्टेनेबल डेवलपमेंट एंड एनवायरमेंटल इश्यूज, यू हैव टू कवर दीज टॉपिक्स विच आर मेंशन हियर. इंडियन इकोनॉमी, इकोनॉमिक हिस्ट्री ऑफ इंडिया, दीज आर द टॉपिक्स. सो आई हैव मेंशन ऑल द टॉपिक्स इन फ्रंट ऑफ एवरी पार्ट ऑफ द सिलेबस विच इज गिवन बाय आरबीआई. नाउ दिस पीडीएफ यू गाइस कैन अवेल थ्रू द डिस्क्रिप्शन. डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगी. आप देखो जैसे पॉवर्टी एलिवेशन लिख दिया उन्होंने तो, बट हमें तो बहुत कुछ पढ़ के जाना पड़ेगा. हमें तो स्कीम्स भी पढ़नी पड़ेगी. इवन वी हैव टू स्टडी द स्कीम्स रिलेटेड टू पॉवर्टी एलिवेशन, राइट? डेफिनेशन, कॉन्सेप्ट, कॉजेज पॉवर्टी लाइन, मेथड्स टू एस्टिमेट पॉवर्टी, करंट पॉवर्टी मेजरमेंट, नेचर एंड एक्सटेंट ऑफ पॉवर्टी, मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी. सो बेसिकली आपको होलिस्टिकली कवर करके जाना है. सिर्फ पॉवर्टी की डेफिनेशन, टाइप्स ऑफ पॉवर्टी पढ़ के कुछ भी नहीं होने वाला. ओके, ऑलराइट गाइस, सो दिस दैट इज ऑल विच आई वॉन्टेड टू डिस्कस इन दिस वीडियो. लेट मी रिपीट दिस, द पीडीएफ, दिस पीडीएफ इज डाउनलोडेबल फ्रॉम द लिंक प्रोवाइडेड इन द डिस्क्रिप्शन, राइट? एंड दोज पीपल हु हैवंट वॉच्ड द फेज वन सिलेबस डिकोडेड वीडियो, प्लीज गो टू द डिस्क्रिप्शन अगेन. देयर इज अ लिंक फॉर दैट वीडियो एज वेल. ऑलराइट, so I hope you guys have understood the objective of this particular video, and I hope you guys have understood that how you have to move ahead for cracking the upcoming RBI grade B exam 2024, right? Thank you so much. Keep studying and keep studying hard. Goodbye, take care, and God bless.